हेलो, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। आज हमारे पास i10 आई हुए है जिसमें बहुत ही साउंड आ रहा था इंजन से। तो चलो खोल के देखते हैं इसमें क्या इशू है। हम इसका टाइमिंग चेन निकाल देते हैं। हमने नया लगा के रखा है। इशू बराबर श्योर था कि इसमें प्रॉब्लम है, तो हमने नया मंगा के रखा है। देखिए नया चेन, टाइमिंग चेन, और इसके साथ इसका दूसरा सेट नया वाला, और इसके साथ कुछ ये पैकिंग आता था। अब हम इसको पूरी तरफ से चेक करेंगे। ये देखें इसका तो गियर दूसरा कौन सा लाया है? हम ला के रखा है, ये नया मंगा के रखा है। हमने ये दूसरा लाया है। अब ये लगाएंगे तो देखेंगे इसमें क्या फर्क कितना है। फर्क जो पुराना है उसके दांत इसमें टूटे हुए देखिए, हैं। ये देखिए ये भी टूटा हुआ है, ये भी टूटा हुआ है, और इसमें तो इस वजह से ये बहुत ही ज़्यादा शोर कर रही थी और चेन भी डैमेज हो गई थी इसकी वजह से। चलो भाई लगा लो अब आप गियर इसमें। अब हम इंस्टॉल करते हैं इसको बड़ी बारीकी से, अच्छी तरह। शाबाश, वेरी गुड। ये हम अब इसमें नया गियर फिट कर रहे हैं जो कि डैमेज हुआ था, जिसके टीथ टूटे हुए थे, पूरे दांत खराब थे। गाड़ी में बहुत ज़्यादा शोर आ रहा था। चलो अब बंद कर देते हैं, देखते हैं कि क्या इशू होता है। अब हम इसका कवर सही से बंद कर देते हैं, देखते हैं आगे आगे क्या होता है। बाबा ठोला भी कम अब ये ऑलमोस्ट क्लोज हो गया, टाइट करेंगे पूरे स्टार्ट। बाबा ठोला भी कम स्टार्ट है गाड़ी, क्या नॉर्मल साउंड है। अब गाड़ी का साउंड देखो, एकदम मस्त हो गया है, एकदम ओरिजिनल साउंड। आज का वीडियो इतना ही था। अगली वीडियो के लिए बने रहिए हमारे साथ। थैंक यू, बाय बाय।